एस्कोरिल कफ सिरप है जिसे डॉक्टर तब देते हैं जब खांसी में ज़्यादा बलगम हो, छाती भारी लगे या सांस लेने में तकलीफ हो या ब्रोंकाइटिस में कफ जमा हो। इसमें मौजूदा दवाई बलगम को पतला करती है, उसे छाती से बाहर निकालने में मदद करती है और सांस की नलियों को आराम देकर सांस लेना आसान बनाती है। लेकिन याद रखें, बच्चों या दिल बीपी वाले मरीजों को डॉक्टर की सलाह के बिना ना दें। हेल्थी टिप्स के लिए चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच।